मुझे आज तक समझ नहीं आ रहा है ये गेट रेडी विथ मी का कॉन्सेप्ट आया कहाँ से। इंस्टाग्राम पे कोई चड्डी पहन रहा है, कोई चड्डी उतार रहा है, कलयुग है भाई। आई मीन डू वॉट एवर यू वॉन्ट टू डू मैन, बट हमें शर्म आती तुम्हें नंगा देख के। इतनी समझदारी वाली बातें करके मैं भी ऐसे कपड़े पहनने वाली हूँ कि 4 लोग बोलेंगे बेटा ये भी क्यों पहना है। देखो यार छोटी जिंदगी है, सबनू मर जाना है एक दिन, तो खाओ पियो ऐश करो मित्रों, पर किसी का दिल ना दुखाई हुआ। कभी कभी लगता है भगवान ने ना मुझे फुर्सत से बनाया होगा, फिर भी टूरू लब नहीं मिल रहा। कहते हैं पैसा, नशा और प्यार इंसान को बर्बाद कर देता है। मेरे पास तीनों नहीं है फिर भी बर्बाद, बट किसी को पता नहीं लगने देने का।